आपकी एक छींक की स्पीड कार की स्पीड के बराबर है। आपकी एक छींक हरिकेन जैसी पावरफुल होती है। जब आप छींकते हो हवा 160 किलोमीटर पर आवर तक की स्पीड से बाहर निकलती है, यानी कार की स्पीड के बराबर। और सिर्फ हवा नहीं, एक छींक में 1 लाख जर्म्स होते हैं जो 30 स्पीड तक ट्रेवल कर सकते। लोग कहते हैं छींक के वक्त दिल रुक जाता है, लेकिन असल में सिर्फ हार्ट बीट का रिदम थोड़ा सा चेंज होता है। और सबसे अजीब बात, आप आंखें खोलकर छींक ही नहीं सकते क्योंकि दिमाग ऑटोमेटिकली इन्हें बंद कर देता है। और अगर आप छींक को रोकने की कोशिश करें तो कान या वेन्स को नुकसान हो सकता है। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।